आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं कि गूगल क्रोम के अंदर या गूगल के ऊपर दोस्तों अगर आपका भी साउंड नहीं आ रहा है तो आज के वीडियो के अंदर हम लोग इसको सॉल्व करेंगे। काफ़ी लोग दोस्तों इसमें वीडियो प्ले करते हैं या कोई ऑडियो मैसेज है या कोई भी ऐसी चीज़ है जो कि मीडिया आप प्ले कर रहे हो, वहाँ पर आपको ऑडियो साउंड जो है वो यहाँ पर सुनाई नहीं दे रहा है। तो मेरी इस वीडियो को एंड तक देखते रहना। आज मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले दोस्तों, अगर आप लोग क्रोम ब्राउज़र यूज़ कर रहे हो या आप गूगल यूज़ कर रहे हो, दोनों का सेम ही तरीका होगा, कहीं पर भी आप कर सकते हो। अब बात करते हैं दोस्तों, बैक आते हैं। सबसे पहला काम है दोस्तों, आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में चले जाना है। इस जगह पर स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा। इस जगह पर दोस्तों आपको साउंड का ऑप्शन मिलेगा, वाइब्रेट का मिलेगा या म्यूट का देखने को मिलेगा। अगर तो दोस्तों म्यूट पे क्लिक है तो आपने इसको साउंड पे क्लिक कर देना है। ठीक है, ये दोस्तों आपका क्रोम ब्राउज़र या गूगल में दोस्तों आपका वॉल्यूम मतलब साउंड जो है वो आना शुरू हो जाएगा। अगर तब भी नहीं आ रहा तो मैं वो भी आपको बताता हूँ, थोड़ा इंतज़ार कीजिए। अब यहाँ पर करने के बाद दोस्तों आपको सिस्टम साउंड का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर दें। इस जगह पर आप देखें दोस्तों, सिस्टम साउंड वॉल्यूम जो है वो बिल्कुल ही बंद पड़ा हुआ है। तो आपने करना क्या क्या, सिस्टम साउंड जो है इसको बिल्कुल फुल कर देना है। उसके बाद आप बैक आ जाओ। बैक आने के बाद दोस्तों अपने मोबाइल की सेटिंग में जाके आपको ऐप्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक करोगे। सर्च का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करोगे। यहाँ पर आपको सर्च करना है क्रोम ब्राउज़र और गूगल। ठीक है, मैं पहले गूगल सर्च करता हूँ और इस पर क्लिक करता हूँ और इस जगह पर हम स्टोरेज का ऑप्शन ढूंढेंगे। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको क्लियर डाटा का ऑप्शन मिलेगा और डिलीट का ऑप्शन मिलेगा, आपने इसको क्लियर ऑल डाटा इसका कर देना है। उसके बाद बैक आ जाओ। बैक आने के बाद इसी जगह पर आप सर्च करो क्रोम ब्राउज़र। अब आप यहाँ पर देख सकते हो क्रोम ब्राउज़र यहाँ पर मौजूद है। इस पर क्लिक किया और यहाँ पर दोस्तों हम स्टोरेज पे क्लिक करते हैं और यहाँ पर भी इसका क्लियर डाटा पे क्लिक करके क्लियर ऑल डाटा करते हैं और इसमें दोस्तों आपकी हिस्ट्री वगैरह भी डिलीट हो जाएगी। ठीक है, अब ये दोस्तों क्लियर हो गया है। अब दोबारा बैक आओगे, क्रोम ब्राउज़र या तो गूगल आप ओपन करोगे। इस जगह पर दोस्तों आप लोगों को बैक आ जाना है। ठीक है, अब यहाँ पर कोई भी वीडियो सर्च करोगे या कोई भी दोस्तों आप लोग यहाँ पर साउंड प्ले करोगे तो साउंड भी आएगा और इस तरह की प्रॉब्लम आपको नहीं देखने को मिलेगी। बाकी इससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर देना।